रास्ते में जाते हुए एक दंपति को एक अकेला खरगोश का बच्चा मिला और दंपति ने उसे प्यार से गोद ले लिया। घर आकर वे उस बच्चे को दूध पिलाते हैं और खरगोश का बच्चा बहुत भूखा था। दूध पीने के बाद उसने उत्सुकता से इधर उधर देखा। दंपति ने उसे प्रतिदिन स्वादिष्ट भोजन दिया और बढ़िया खाना खाकर बच्चा भी धीरे धीरे बड़ा हो रहा था। दंपति इसके बढ़ते हुए शरीर के आकार से आश्चर्यचकित थे। उसका आकार परिवार के कुत्ते के बराबर हो गया था और यह दिन ब दिन अभी भी बढ़ रहा था। उसे बहुत गुदगुदी होती थी और जब उसके पैर छुए जाते हैं तो वह अपने पैर सिकुड़ लेता है। 1 साल बाद तो वह लगभग एक इंसान जितना बड़ा हो गया था। दंपति उसे अक्सर खरीदारी के लिए बाहर ले जाते थे और वह अकेला ही सामान वाली ट्राली में समा सकता था। उसके विशाल आकार से लोग चकित हो जाते थे और तस्वीर लेने के लिए आकर्षित होते थे।